अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स मैं हूं अबू बकर और आप देख रहे हैं बेस्ट ऑटो सोल्यूशन। तो फ्रेंड्स आज हमारे पास टोयोटा लैंड क्रूज़र 2010 मॉडल है। तो फ्रेंड्स इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी जो बड़ा मसला है कि गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं है। तो गाड़ी का इग्निशन भी ऑन नहीं हो रहा। तो उसके अलावा मीटर के अंदर आप देख सकते हैं कि मीटर के अंदर जैसे ही चाबी हमारे पास है इसकी, तो जैसे ही हम इसे प्रेस करते हैं तो कुछ मूवमेंट नहीं है। तो सिर्फ ये इसकी डोर वाली लाइट आ रही है, उसके अलावा कुछ नहीं, इग्निशन ही ऑन नहीं हो रहा। तो देखते हैं इसके रिलेटेड जो फॉल्ट हमें मिलता है फिर वो आपके साथ शेयर करते हैं। हम तकरीबन फॉल्ट के करीब करीब हैं। तो फॉल्ट हमें कुछ मिला है, लेकिन यहाँ से भी हमारी गाड़ी क्लियर नहीं हुई। ये हमारा स्मार्ट बॉक्स है जो कि हमें स्टीयरिंग वाली साइड पे, यहाँ पे स्टीयरिंग के नीचे मिलता है। ठीक है, ये इसके कपलर आपको यहाँ पे नज़र आएंगे, ये वाले। ठीक है, यहाँ पे इसकी लोकेशन है, यहाँ पे हमें ये मिला, यहाँ से हमने खोला इसे और इसका अंदर से प्रिंट उड़े हुए थे। ठीक है, ये जला हुआ था, यानी कि अगर आप देख पाएँ तो ये भी हमने यहाँ से बाईपास किए थे, यहाँ से उठा के वायर, और जो प्रिंट जला हुआ था उसके लास्ट के ऊपर जहाँ तक उसे सप्लाई चाहिए थी वहाँ पे जाके लगा दी वायर। तो इसके अलावा इधर से भी काम हुआ है इसके ऊपर। तो लेकिन इसे क्लियर करने के बाद भी ये इसने इग्निशन वगैरह ऑन नहीं किया। तो फिर उसके बाद जो सा हमने चेक किया, जब जो कि इन गाड़ियों के अंदर कॉमन फॉल्ट आता है, वो हमने जब ये इसकी साइड कवर खोलें तो हमें ये जो वाटर डीप मिला है, ये चेक करें आप, इसके कपलर के अंदर जो सा वो कितना रस्ट आया हुआ पानी जाने की वजह से। ठीक है जी, तो कपलर सारे तकरीबन इसी तरह रस्ट से भरे हुए हैं। तो इसी तरह ये ड्राइवर साइड है और पैसेंजर साइड के ऊपर भी यही सीन है। पैसेंजर साइड के ऊपर चलते हैं, वो भी दिखाते हैं आपको। जी फ्रेंड्स, तो इस साइड पे देखें, ये साइड भी हमारी इसी तरह ही है, इसके अंदर भी पानी गया हुआ है। ये चेक करें। और यानी कि ये सिग्नल और मेन करंटें वगैरह जो भी है, सिग्नल वगैरह वो सारी डैमेज हो रही थी, कोई भी पास नहीं हो रहा था। तो जिसकी वजह से अभी ये कपलर एक आगे आगे अगर आप देख पाएँ तो ये भी हमने खोला नहीं है, लेकिन यहाँ पे भी आप चेक करेंगे, यहाँ पे भी पानी है, जिसकी वजह से ये भी ख़राब है। अभी इसे भी खोलेंगे और चेक करेंगे सारी वायरें। अगर दूसरी साइड पे मैं सॉरी आपको दिखा नहीं पाया, दिखाता हूँ जाके। ड्राइवर साइड के ऊपर पिन्ने टूटी हैं, जब हमने कपलर को खोला तो वो पिन्ने उसके अंदर ही दूसरी साइड पे, यानी कि पिन्ने उस टूट गई हैं, तो रस्ट की वजह से, तो कार्बन की वजह से। तो इसी तरह ये भी इसी तरह के कितना कार्बन है, ये भी सीन कुछ इस तरह का हुआ होगा। चेक करते हैं अभी, फिर जो उनसा से इंशाल्लाह गाड़ी हमारी क्लियर होगी। तो ये मतलब जो फॉल्ट है ये हमारा कॉमन फॉल्ट है, मतलब गाड़ियों में ये पानी यहाँ पे आ जाता है। ऊपर से इसकी जो शील्ड वगैरह लगी होती है ना छत के ऊपर, तो जो मैं भी दिखाता हूँ आपको, ये वाले कवर, यहाँ से ये पानी जाता है इसके अंदर। ठीक है, ये जो फ्रंट स्क्रीन है ना, फ्रंट स्क्रीन के नीचे से यहाँ से जो सिलिकॉन वगैरह लगी होती है वो ख़त्म हो जाती है जब, तो यहाँ से ये पानी जाता है इसके अंदर। तो अभी इसे भी हम अच्छे से सिलिकॉन वगैरह लगाएंगे, क्लियर करेंगे। ठीक है, ये सिलिकॉन इसकी ख़राब होगी जिसकी वजह से ये यहाँ से पानी जाता है और सीधा जाके कपलर के ऊपर जाता है। ठीक है, इसे भी क्लियर करेंगे, दोनों साइड के ऊपर अच्छे से लगाएंगे ताकि दोबारा ये मसला ना आए। ठीक है, ये इसका पानी जाने का रास्ता है और ये फॉल्ट जो सा वो कॉमन है तकरीबन। जब इस तरह का मसला आता है तो कोई भी मसला हो तो ये मेन कपलर है, काफ़ी तरफ जो सी वो सप्लाई वगैरह जा रही है और सिग्नल वगैरह जा रहे होते हैं। तो आपको ये चीज़ देखनी आपके लिए बेस्ट है कि आप पहले सबसे जो सा वो इस तरह की चीज़ें वो देखें। ठीक है, तो अभी इंशाल्लाह क्लियर करते हैं। जो वायरें टूट गई हैं, जो हमें नज़र आ रहा है कि ये नहीं चलने वाली, जो मोटी वायरें हैं वो तो चलेंगी ऐसे ही, तो लेकिन जो बारीक वायरें हैं जो कि हमें नज़र आ रहा है कि ये पिन्ने काम नहीं करेंगी या बहुत ज़्यादा रस्ट के साथ भरी हुई हैं, तो हमें कट ऑफ करके डायरेक्ट यानी कि बाईपास कर देंगे, छोटी वायरें डाल देंगे। ऐसे ही अगर चल रहा है निज़ाम तो इसी तरह चलाएँगे। तो दूसरी तरफ मैं आपको दिखाता हूँ कि पिन्ने अंदर उसके टूटी हुई हैं। जी फ्रेंड्स, तो ये चेक करें, ये यहाँ पे ये इसके अंदर ये इसकी पिन्ने जो टूट गई हैं।
तो अभी इनका हल यही है कि अभी मुकम्मल वायरिंग तो हम चेंज नहीं कर सकते, मतलब वो अफोर्ड नहीं कर रहा कस्टमर जो उनसे। तो अभी हम क्या करेंगे, ये वायरें जो है इसे बाईपास कर दें, यानी कि कपलर के ऊपर से एक वायर डाल देंगे। ऐसे ही वायर अगर ये दोनों वायरें आपस में टच हो रही हैं, इतनी लेंथ है इसके अंदर, तो इसी तरह लगाएंगे। जैसे कि हम कुछ कर भी चुके हैं, ये ठीक है, बाईपास कर चुके हैं। इस कपलर को मैंने कर दिया, जो ये भी डैमेज थी वायरें, रस्ट बहुत ज़्यादा थी, इसकी वजह से ये हमने बाईपास कर दी। तो मोटी वायरों की खैर है, मोटी वायरें जो उनसे वो साफ़ करते हैं, WD वगैरह, WD-40 वगैरह। ओरिजिनल WD-40 हमें यूज़ करनी है, और तार वाला ब्रश आप यूज़ करेंगे तो आपके लिए बेस्ट है, अच्छे से साफ़ हो जाएगा, उसकी अच्छी क्लीनिंग जो उनसे वो हो जाएगी। और इसी तरह ये कपलर वगैरह भी हमने उतारे नहीं है, ये भी उतार के देखते हैं क्या सीन है। यानी कि सारे बगल वाले आपने सारे कपलर वगैरह उतार के देखने, क्योंकि इधर पानी आ रहा है ऊपर से। और उसके बाद जो सा वो बड़ा जो मेन चीज़ है वो ये है कि अपने ऊपर पानी जहाँ से आ रहा है वो रास्ता भी उसका बंद करना, ताकि दोबारा इस तरह का सीन ना हो। तो अभी इसको पूरे को क्लियर करते हैं इंशाल्लाह, और फिर देखते हैं इंशाल्लाह, गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। गाड़ी स्टार्ट होगी जी फ्रेंड्स। तो गाड़ी हमारी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट है, तो अभी आपको स्टार्ट करके भी दिखाते हैं। तो लेकिन वीडियो आपने जो सा वो आखिर तक देखनी है, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सी चीज़ें हैं जो कि शायद आपको या शायद कुछ भाइयों को पता हो, लेकिन शायद मेरा ये मानना है कि कुछ भाइयों को नहीं पता होगा। तो उनके लिए लाजमी है कि वीडियो आप देखें, ठीक है, क्योंकि इससे बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। क्योंकि गाड़ी हमारे पास आई थी बंद, तो सिक्योरिटी इशू था, मतलब सिक्योरिटी के रिलेटेड मसला है। तो A to Z हम जो चीज़ें जिस तरह हमने चेकिंग की और जिस तरह हमने गाड़ी को क्लियर किया, वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे, और क्या क्या किया हमने, ठीक है, सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। बाकी इंशाल्लाह हमारे इस चैनल के ऊपर आपको मज़ीद आइंदा जो वीडियो आएंगी वो आपको एक अच्छी से अच्छी वीडियो ही मिलेगी, क्योंकि अभी लर्निंग में काम, अभी तो शायद मैं सही से बोल भी नहीं पाता, मतलब एक्सप्लेन सही नहीं कर पाता कि मैं क्या बताना चाहता हूँ। शायद मुझे जो इन्फॉर्मेशन होती है, जो मेरे पास नॉलेज होता है, उसके मुताबिक मैं आपको सही से समझा नहीं पाता, सही गाइड नहीं कर पाता, मिस हैंडलिंग हो जाती है, सही से टॉपिक को जो उनसे एक्सप्लेन नहीं कर पाता। तो बाकी ऐसा ऐसा इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ जाएंगे। लेकिन मैंने पहले आपको कभी ये नहीं कहा कि चैनल को सब्सक्राइब करें या लाइक करें, और ना ही मैं आज आपको बोल रहा हूँ कि लाइक सब्सक्राइब वो नहीं चाहिए यार। जिस बंदे ने आना है ना चैनल के ऊपर, उसने खुद ब खुद ही आ जाना है, और जिसको अच्छी लगनी है उसने खुद ब खुद ही लाइक कर देना है। और लाइक और सब्सक्राइब के साथ हमें कुछ नहीं है, हमें सिर्फ ये है कि हम जो वीडियो डालते हैं जिस मकसद के लिए डालते हैं कि लोगों को मतलब जो मुझे पता है, मैं ये चाहता हूँ कि वो मेरे भाइयों को भी पता हो। तो मतलब आज मैं फिर भी वो नहीं बोल रहा कि लाइक सब्सक्राइब, सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि आप वीडियो को जो सा वो सही से देखें, ताकि आपका फ़ायदा हो, इसमें आपका ही फ़ायदा। अगर आप वीडियो देखेंगे इस तरह का फॉल्ट आपके सामने आता, तो आप उसे सही से क्लियर कर लेंगे, आसानी से क्लियर कर लेंगे। मतलब एक हो तो जाती है, लेकिन एक दूसरे से पूछ के भी, मतलब मदद के तहत भी हो जाती है। लेकिन अगर आप खुद करेंगे, आप इस तरह की वीडियो आपने, अगर आपके पास कोई है, आपने देखी हुई है, तो आप आसानी से उसे क्लियर कर लेंगे। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। तो फ्रेंड गाड़ी हमारे पास आई थी, जैसे कि आप पहले भी देख चुके हैं कि गाड़ी के अंदर सिर्फ यही लाइट आ रही थी, ठीक है। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह जो इग्निशन ऑन है, लेकिन अभी हम गाड़ी को स्टार्ट नहीं करेंगे, गाड़ी को आपको स्टार्ट करके दिखाएंगे, मतलब यही सीन था। तो सबसे पहले हमने इसका जो स्मार्ट बॉक्स जो सा उसे खोला, उसे चेक करने से भी पहले हमने इसके जो करंट हैं वो चेक किए हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर ये कपलर जो सा छोटा कपलर है ना, ये आपने उतार देना, इसका हमारी स्टार्टिंग के साथ या सिक्योरिटी के रिलेटेड कोई ताल्लुक नहीं है। इसे हम साइड पे करते हैं, और ये एक ही हमारा लगा हुआ है कपलर, ठीक है, आप देख रहे हैं। तो ये इस साइड पे, यानी कि ये कपलर हमने उतार दिया। अभी मेरा कैमरा भी शायद सही से दिखा नहीं रहा आपको। ये हमारा 2 ब्लैक वायर हैं, ठीक है। ये भी वायर इसके ऊपर पहले भी फ्रेंड्स काम हो चुका था, मतलब जॉर्डन से आई है। तो ये वायर जो से आपको नज़र आ रही है ना ब्लैक, इसके ऊपर करंट है, डायरेक्ट करंट, और ये हमारी चाबी स्विच की वायर है। और इसके अलावा ये दूसरे कॉर्नर पे ऊपर वाइट वायर जो सी, ये हमारा ग्राउंड है, ठीक है, जो कि हम अभी चेक भी करवा देते हैं, ठीक है। ये चेक करें, ये हमारी है चाबी स्विच वाली, ठीक है। ये अभी उसके अंदर ग्राउंड शो कर रहा है, क्योंकि उसे रिटर्न में मिल रहा है। और दूसरी हमारी, ये हमारी डायरेक्ट करंट है,
जिसका बाहर एक फ्यूज़ भी आता है, वो भी आपको दिखाता हूँ। और इसके अलावा ये हमारा ग्राउंड है, ठीक है जी। और ये चीज़ें ग्राउंड और ये मेन करंट जो सी वो आनी चाहिए, तभी हमारी गाड़ी स्टार्ट होगी। तो पहले आप देख चुके हैं कि हमने दूसरा स्मार्ट बॉक्स जो सा हमने रिपेयर किया था, लेकिन वो रिपेयर करने के बाद भी उसने हमारा साथ नहीं दिया गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए, जो सी हमें कोई मदद फराहम नहीं की, मतलब वो हमारा साथ वो छोड़ गया। तो ये कार्ड जो सा वो हमारे पास दूसरा है। तो उसके अलावा फिर हमने फ्रेंड्स देखा कि हमें इस साइड के ऊपर ये कपलर वगैरह जो से फिशे जो बहुत ख़राब मिले, ख़राब हालत में, इन्हें भी हमने जो वायरें बिल्कुल नासाज थी अंदर से, मतलब वो हमने बाईपास कर दी है। इसी तरह पैसेंजर साइड पे भी, और जो जहाँ से पानी आता है वो भी हम क्लियर करेंगे, उसे भी अभी तो नहीं वो काम हुआ, सब इंशाल्लाह क्लियर करेंगे, प्रॉपर करेंगे। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद हमें मतलब ये तो पता चल गया कि हमारा ये स्मार्ट बॉक्स जो सा वो सही नहीं है, मतलब वो ख़राब है। और उसके अलावा वो जो जला हुआ, तो उसके अलावा ये हमारी जो मेन करंट है ना, ये भी नहीं आ रही थी, ये भी यानी कि फ्यूज़ इसका भी जला हुआ था। ये फ्यूज़ हमने डाला है, फिर इसके ऊपर ये करंट आई है। वैसे हमने इधर से जो 16 नंबर से उठा के दिया था इससे, और चेकिंग मतलब करते रहे, लेकिन अभी प्रॉपर अपनी ओरिजिनल वायरिंग में करंट आ रही है। तो फ्रेंड्स इसको लगाने के बाद हमें कोई बरमाजा यानी हमें कोई प्रोग्रामिंग वगैरह नहीं करनी पड़ती। वो भी बताता हूँ कि क्यों नहीं करनी पड़ती, क्या करें तो नहीं करनी पड़ती। अदरवाइज़ आप प्रोग्रामिंग के सिलसिले में पड़ जाएं तो वो बहुत लंबा चौड़ा मतलब तो मतलब जब हमारे पास आसान हल है तो क्यों हम आ बैल मुझे मार वाला सीन करें। तो जो आसान हल है वो करें और गाड़ी को क्लियर करें। तो फ्रेंड्स हमारी गाड़ी के अंदर पहले लगा हुआ था कैमरी का, तो ये इसका अपना है, ठीक है। तो इसका नंबर जो आप देख सकते हैं कि 1/2, और जो कैमरी वाला वो 2/2 है, ठीक है। ये उसका ओरिजिनल है। जब हमने उसी के साथ का कैमरी वाला ला के, तो उसकी सिक्योरिटी, क्योंकि इसके अंदर है सिक्योरिटी जो थी, आप मेन प्रोसेसर देख रहे हैं, इसके पास ये EEPROM जो लगी हुई है, ये वाली, ठीक है। इसका नंबर है 93C86, ठीक है। 93C86 जो है ये वाली हमारी EEPROM, इसके अंदर हमारी सिक्योरिटी है, जो कि हमने इसके अपने कार्ड से उठा के इसके ऊपर लगा दी, ठीक है। यानी कि हमें कोई प्रोग्रामिंग का सीन नहीं अभी करना पड़ेगा, हम बस हमने चिप उठाई और इधर लगा दी, ठीक है। हीट गन से हीट दी और बड़े मज़े से आराम से उठ जाती है। अगर आप कोई ये सोच रहा है कि यार ये काम मुश्किल है, ये काम कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। वहाँ से उठाई और यहाँ पे लगाई और गाड़ी को स्टार्ट किया। लेकिन जब हमने वो दूसरा कार्ड 2/2 वाला जब हमने लगाया, तो गाड़ी ने इग्निशन ऑन नहीं किया, क्योंकि वो इसका ओरिजिनल नहीं था, इसका अपना गाड़ी का नहीं था। तो जब हमने चिप वगैरह इसके ऊपर दूसरे के ऊपर लगा के हमने लगाया, तो ज़रूरी है कि जब आप अगर कैमरी वाला लगा रहे हो, कैमरी वाला इसका अपना ओरिजिनल नहीं लगा रहे, तो ज़रूरी है कि आपका ये रिसीवर जौन सा है, डोर कंट्रोल जौन सा, ये आपका सही हो, ठीक है। डोर कंट्रोलर, स्मार्ट डोर कंट्रोलर जौन सा। तो जब हमने वो लगाया तो गाड़ी को स्टार्ट होना चाहिए था, इग्निशन ऑन करना चाहिए था, लेकिन उसने नहीं किया, ठीक है। तो फिर हमने जौन सा इसका अपना ओरिजिनल जौन सा लेके आया और उसके ऊपर ये चिप वगैरह लगाई, उस चिप लगाई और लगा के इग्निशन ऑन किया, और इग्निशन ऑन हो गया। लेकिन गाड़ी लॉक अनलॉक वगैरह वो नहीं कर रही थी, मतलब रिमोट से रिमोट हमें जौन सा वो बिल्कुल जौन सा ना उसके साथ करना पड़ता था, यानी कि उसके इग्निशन स्विच के ऊपर लगाना पड़ता, तब हमारी गाड़ी स्टार्ट हो रही थी। लेकिन अगर आपकी पॉकेट में या मतलब गाड़ी में कहीं भी गाड़ी पड़ी चाबी पड़ी हुई है, तो वो स्टार्ट नहीं हो रही थी, इग्निशन ऑन नहीं हो रहा था। तो मतलब ये हमारे जो रिसीवर है इसका प्रॉब्लम था, ये हमारा ख़राब था। अभी हमने चेंज कर दिया, लेकिन पहले हमने ये सोचा कि शायद हमारा जो रिसीवर है वो शायद सही है और हमारी वायरिंग के अंदर मसला है, क्योंकि वायरिंग जिस तरह ख़राब थी वो तो हमने ठीक की, लेकिन फिर भी हमें डाउट था कि शायद हो सकता है कि कहीं से ख़राब हो। तो फिर हमने क्या किया, हमने इसकी लोकेशन जो ओरिजिनल लोकेशन है वो फ्रेंड्स आपको रियर राइट में मिलेगी, ठीक है। अगर आप ये देख पाएँ तो वो हमने खोला भी हुआ है, ठीक है, रियर राइट। वो आप कवर खोलेंगे तो वहाँ पे आपको सामने मिल जाएगा। तो वो हमने कट करके इधर ले आए, और इधर क्योंकि उसकी वायरें जो थी 4 वायरें इसकी, ठीक है, 4 वायरों का, और चार में से 3 वायरें जो सी ये इसके मॉड्यूल के ऊपर आ रही हैं, जो हमने लगाई हुई हैं डाटा देखते हुए, डाटा यूज़ करते हुए, ठीक है। कलर सेम है,
जो कलर उधर है ये वायरिंग के अंदर हमने वायरिंग डाली है, ये कलर जो उनसे सेम कलर, यानी कि हमें इधर जहाँ पे लगाई सेम कलर है, लेकिन इस तरह के सेम कलर और भी हैं हमारे इस कपलर के अंदर। तो ये हमें डाटा देखना ही पड़ेगा, डाटे से ही हमें पता चलेगा किस नंबर के ऊपर कौन सी वायर आनी है, ठीक है। नंबरिंग के हिसाब से फिर हमने लगाई। तो और दूसरी चौथी वायर जो सी वो हमने 3 वायरें इसके ऊपर आ गई, चौथी वायर हमने ये ग्राउंड कर दी। हमारे ये 16 नंबर जो है इसके ऊपर जो 4 और 5 के ऊपर ग्राउंड होता है वहाँ से हमने ग्राउंड दे दिया। तो हमारा जो रिसीवर की वायरिंग वो कंप्लीट हो गई, यानी कि अभी हमें श्योर हो गया कि हमारी वायरिंग का मसला नहीं है, वायरिंग ओके है। तो तब हमने ये चेंज किया। ये हमारा जो नया है वो लगा हुआ, और ये हमारा पुराने वाला है, ठीक है, जो पहले जो कि ख़राब है, ठीक है, ये ख़राब है हमारा, और ये हमारा जो सही है वो लगा हुआ है। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी हमारी ओके क्लियर है। तो इसकी 4 वायरें, और 4 वायरें एक तो हमने ग्राउंड कर दी, ठीक है, जो कि डायरेक्टली हमारे इस शीशे के ऊपर ग्राउंड है, और बाकी 3 वायरें जो कि हमारे मॉड्यूल में जा रही हैं, ठीक है, ये चेक करें आप। और इन तीनों वायरों में किस तरह वोल्टेज, ये बेसिकली 5 वोल्ट के ऊपर काम करता है फ्रेंड्स। तो आप इस तरह हमें 10 पॉइंट कुछ मिल रहे हैं, और दूसरी के ऊपर भी हमें मतलब डिफरेंट कंडीशंस मिल रही हैं, लेकिन हमारा ये 5 वोल्ट के ऊपर काम करता है। तो ये भी 10 पॉइंट कुछ है, 2 के ऊपर 10 पॉइंट कुछ है, दूसरी के ऊपर कभी ग्राउंड होता है और कभी वोल्टेज आते हैं। मतलब इसे चेक करने के क्या सीन है, जब हमने वायरिंग ही अपने बिल्कुल जहाँ पे आनी अभी हमें क्लियर है बिल्कुल। ये हमारा जो कार्ड है ये भी हमारा नया, और ये हमारा वायरिंग हमने बिल्कुल लगा दी, तो फिर हमें श्योर हो गया कि हमारा यही ख़राब है। और ये फ्रेंड्स आपको बताता चलूँ कि ये हमारा जो रिसीवर है, ये हमारा टायर प्रेशर यानी कि टायर मॉनिटर भी यही है, इसी के अंदर ही हमारे TPMS है, यही हमारा TPMS है। ये इसे यानी कि रेडियो फ्रिक्वेंसी जो उनसी आ रही है ना चारों व्हीलों की, जो कि हमें टायर का प्रेशर बताता है, वो भी इसी के अंदर है, यही कंट्रोल कर रहा है उसे। तो फिर बात दूसरी तरफ चलेगी, जब हम इसका ओरिजिनल नहीं लगाएंगे तो हमारा इस रिसीवर का सही होना ज़रूरी है, तब हमारी गाड़ी इग्निशन ऑन करेगी। अगर आप इसका ओरिजिनल लगाते हो तो फिर आप अगर रिसीवर ख़राब भी है तो तब भी आप इस तरह बिल्कुल करीब करके इग्निशन ऑन कर सकते हो, की को करीब करके। अगर जैसे कि आप देखें अभी हमारे पास मतलब इस तरह अगर आप इसका ओरिजिनल लगाते हो तो आप इस तरह करके, अगर आपका रिसीवर ख़राब भी है तो आप इस तरह इग्निशन ऑन कर सकते हैं, ठीक है जी। इग्निशन अभी ऑन, वैसे ही ऑन अभी तो आ रहा, अभी तो हमारा रिसीवर भी सही है। तो अगर आप इसका अपना नहीं लगा रहे, किसी और का लगा रहे हो, तो तब रिसीवर का सही होना बिल्कुल ज़रूरी है। तो अभी तो फ्रेंड्स हमारी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम ये थी कि हमारी गाड़ी का जो स्मार्ट बॉक्स है वो जल चुका था, और उसके ऊपर जो करंट आनी चाहिए वो भी नहीं आ रही थी। तो उसके साथ साथ हमारा जो रिसीवर है जो कि डोर कंट्रोलर है, तो ये भी हमारा ख़राब हो चुका था, यानी कि हमारी सिक्योरिटी के रिलेटेड जो सा स्मार्ट एक्सेस जो सी है वो सारी डैमेज हो चुकी थी। तो सबसे पहले हमने इसकी करंटें चेक की, करंट पूरी की है, उसके बाद हमें कार्ड चेक किया तो कार्ड हमारा डैमेज हो चुका था, और हमने दूसरा लेके आए, और वो दूसरा जो सा वो इस गाड़ी का नहीं था, ओरिजिनल नहीं था, तो इसने इग्निशन ऑन नहीं किया। तब हमें पता चला कि हमारा जो रिसीवर है वो भी सही नहीं है। फिर रिसीवर की हमने वायरिंग सारी यानी कि छोड़ी, वायरिंग को सबको बाइकआउट किया उसका, और हमने इधर ला के मॉड्यूल के ऊपर ही लगा रही है कि भाई अभी चल, तो तब भी वो नहीं चला, मतलब वायरिंग का प्रॉब्लम नहीं था, वायरिंग सही थी। तो फिर हमने ये चेंज किया, और ये सारा सीन, और बस करंट आपने पूरी करनी है और आपका कार्ड सही हो और रिसीवर सही हो, ये वाले सीन सब आपने देखने, और फिर हमारी गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट होगी। अभी ये चाबी है, चाबी हम साइड पे कर देते हैं, ठीक है। तो इग्निशन ऑन हो चुका है, अभी पैडल को प्रेस करना पड़ेगा, ठीक है। ये गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्टार्ट हो चुकी है। तो एक चीज़ जो कि बाहर फ्यूज़ है, जो आपको फ्यूज़ वो भी दिखा देता हूँ, इसका मेन जो इसके ऊपर करंट आ रही है वो फ्यूज़ कहाँ पे है, बाहर चलते हैं और वो भी आपको दिखाता हूँ। तो अभी फ्रेंड्स हमारी गाड़ी बगैर मोड पास किए गाड़ी भी इग्निशन जो
स्विच है उसके पास किए बगैर गाड़ी भी स्टार्ट हमारी हो रही है, और उसके अलावा लॉक अनलॉक वाला सीन वो भी होना शुरू हो गया, क्योंकि पहले तो रिसीवर ख़राब था, ठीक है, और रिसीवर ख़राब की वजह से हमारा जो पुराने कार्ड के ऊपर हमारी गाड़ी भी इग्निशन भी ऑन नहीं कर रही थी। तो जब हमने इसका ला के ओरिजिनल लगाया तो तब हमारा रिसीवर के बगैर हमारी गाड़ी ने इग्निशन स्विच ऑन किया है। तो क्योंकि गाड़ी इतनी बड़ी गाड़ी है और बगैर लॉक अनलॉक के बगैर रिमोट के गाड़ी अच्छी नहीं लगती, तो ये तो काम करना बनता था, यानी कि इसे प्रॉपर हल इसका जो सा वो उसका प्रॉपर हल यही था कि उसे चेंज करें। तो वो हमने चेंज किया, तो अभी लॉक अनलॉक वाला सीन भी होना शुरू हो गया, ठीक है। तो अभी हमारा रिमोट के अंदर भी प्रॉब्लम है, ये वाला प्रेस ही नहीं हो रहा, ऊपर वाला, ये नीचे वाला अनलॉक वाला सिर्फ प्रेस हो रहा है। यानी बहरहाल हमारा रिमोट जो उसके साथ कनेक्टेड है और काम कर रहा है, रिसीवर उसे रिसीव कर रहा है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। कुछ भाइयों को पता होगा, कुछ भाइयों को जिनको नहीं पता उनके लिए ये वीडियो जो सी वो काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो बाकी पैकिंग वगैरह हम करते हैं सारी इसकी क्लियर। तो बाकी आपको बाहर एक फ्यूज़ जो सा इसका जो इसके ऊपर मेन करंट है उसका फ्यूज़ की लोकेशन जो सी है वो भी बताता हूँ आपको। चलते हैं बाहर और गाड़ी हमारी स्टार्ट है अभी। जी फ्रेंड्स तो ये हमारा फ्यूज़ बॉक्स है, और फ्यूज़ बॉक्स में अगर हम उसका जो लोकेशन है वो ये है, ठीक है। ये फ्यूज़ है उसका 7.5 का, और इसके ऊपर लिखा क्या हुआ है अगर आप इसके ऊपर देखें तो ये वाला फ्यूज़ बन रहा है IMB, ठीक है, IMB, ठीक है। ये फ्यूज़ बन रहा है IMB वाला, यानी कि इमोबिलाइज़र वाला फ्यूज़ जो सा वो ये है। तो अगर आप ये निकालते हैं तो गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी। अभी हम निकाल देते हैं, ठीक है, ये मैंने निकाल दिया और गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। जी फ्रेंड्स तो फ्यूज़ मेरे हाथ में, ठीक है, गाड़ी हमारी स्टार्ट है। तो अभी करते हैं बंद और इसे ऑन करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चाहे आप ये भी करीब कर लो तब भी, यानी कि वो अभी पहले वाले सीन में चली गई जैसे कि हमारे पास गाड़ी आई थी, तब भी ये हमारा फ्यूज़ जो सा वो जला हुआ था। लेकिन फ्यूज़ जलने से पहले वो कई चीज़ें जो सी वो ख़राब कर चुका था। हमारे मॉड्यूल को जो सा कार्ड को भी डैमेज कर चुका था, और उसके अलावा हमारा जो रिसीवर है, डोर कंट्रोलर है, उसे भी डैमेज कर चुका था। और वायरिंग वगैरह जो बड़ा मसला था वो यही था कि वायरिंग इसकी जो सी वो डैमेज थी, वायरिंग हमारी ख़राब थी, वाटर डैमेज थी, जिसकी वजह से ये सारा प्रॉब्लम आया गाड़ी के अंदर। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह सारी गाड़ी हमारी जो सी वो क्लियर है। लेकिन मतलब बताना दिखाना मकसद, ये वाला सीन करने का मकसद ये है कि अगर ये छोटा सा फ्यूज़ अगर आपका जल जाता है ना, ये फ्यूज़, तो तब भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अभी हमने ये सिर्फ फ्यूज़ निकाला और गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं हो रही, ठीक है। अभी हम ये फ्यूज़ लगाते हैं और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स इसे लगा देते हैं वापस उसी जगह पे। तो अभी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। जी फ्रेंड्स तो फ्यूज़ वगैरह हमने लगा दिया, तो अभी चाबी हमारी साइड पे ही रखते हैं और इग्निशन ऑन करते हैं, ठीक है जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी हमारी अपनी सही पोजीशन में आ गई। तो फ्रेंड्स मिलते हैं इंशाल्लाह बहुत जल्द इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, अपने भाई को दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।